अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबके और कैसा जा रहा है आप सबका रमज़ान मुबारक। आज हम बनाएंगे ये मज़ेदार से क्रीमी चिकन रैप्स। इसकी रेसिपी बहुत आसान है। सबसे पहले पैन में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है और उसमें शामिल कर दिया है मैंने चिकन मैंने 2 ब्रेस्ट पीस लिए थे, उनको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया था। चिकन को हम थोड़ी देर के लिए स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे। जब कलर चेंज हो जाए चिकन का तो इसको मैंने थोड़ी देर ढक के रख दिया था ताकि चिकन अच्छे से गल जाए। छोटे छोटे क्यूब्स किए थे मैंने, तो इसलिए ये बहुत जल्दी गल गया था। अब इसमें शामिल करेंगे बाकी चीज़ें। हाफ़ कप प्याज शामिल किया है मैंने और हाफ़ कप इसमें मैंने बंद गोभी शामिल की है। एक बड़े साइज़ का मैंने टमाटर लिया था, उसको मैंने चॉप करके डाल दिया है और 2 अदद इसमें मैंने शिमला मिर्च ली हैं, वो इसमें डाली हैं। मसालों में मैंने 1 टेबल ज़ीरा, 1 टेबल नमक और हाफ़ टी स्पून कुटी लाल मिर्च और काली मिर्च शामिल की है। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें गार्लिक पाउडर शामिल किया था। 2 से 3 टेबलस्पून सोया सॉस और 2 से 3 टेबलस्पून चिली सॉस इसमें शामिल किया था मैंने। और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और सब्जियों को थोड़ी देर के लिए हम कुक करेंगे। अच्छा, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी शामिल की थी और इसको बस थोड़ा सा मिक्स करेंगे। सब्जियां हमारी कुक हो गई हैं। फ्लेम ऑफ करेंगे और थोड़ा सा हम इसमें हरा धनिया शामिल करेंगे और हाफ़ पैकेट मैंने इसमें क्रीम के शामिल किया है। आपके पास क्रीम नहीं है तो आप थोड़ा सा दूध डालें, उससे भी ये गाढ़ा और ऐसे स्टिकी सा हो जाएगा। और ये हमारा मिक्सचर रेडी है। इसको ठंडा करेंगे और इसको फिल करेंगे। अब फिर टोर्टिला रैप्स लिए हैं मैंने और इनको हम हाफ़ में कट करेंगे। अच्छा, आप चाहें तो इनको फुल रोल के हिसाब से भी बना सकती हैं, लेकिन मैंने इनको हाफ़ में कट किया था। मैंने छोटे साइज़ में बनाने थे। इस तरह बच्चे भी बआसानी खा लेते हैं। रैप लिया है मैंने, इसके ऊपर मैंने सॉस लगाई है। सॉस में मैंने मेयोनीज़ और केचप को मिक्स किया था। इसके बाद जो चिकन का मिक्सचर हमने बनाया था वो लगाएंगे और थोड़ी सी मैंने इसके ऊपर चीज़ लगा दी थी। साइडों से हम स्लरी लगाएंगे ताकि इसको अच्छे से बंद कर सकें। सारे किनारों पे हम अच्छे से ये स्लरी लगा देंगे और एक ट्रायंगल शेप दे के इसको अच्छे से बंद कर देंगे। इस तरह से किनारों को भी हम अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि ये निकले नहीं। बस अब इनको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तवे पे मैंने थोड़ा सा बटर लिया था, आप चाहें तो घी ले लें। और रैप्स को हम अच्छे से इस तरह से लगा देंगे सारे। दोनों तरफ से हम इनको अच्छे से फ्राई करेंगे। अच्छा, जो लोग बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें नहीं पसंद करते तो वो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अफ्तारी में। ऊपर भी मैंने बटर लगा दिया था और हल्के हाथों से इसको प्रेस करेंगे ताकि जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए कितना अच्छे से ब्राउन कलर आया है। स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे। आप इस रेसिपी को अफ्तार में ज़रूर एक दफ़ा ट्राई कीजिएगा, मुझे अपना फ़ीडबैक दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये हमारे रैप्स रेडी हैं, आप इनको डिश आउट करें और अफ्तारी में इंजॉय करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।